हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये मेरे चैनल में पहला मिनी व्लॉग है और आज इतनी ज़्यादा स्नो पड़ी है, स्नो स्टॉर्म आया हुआ है, तो हमने सोचा बाहर निकल के थोड़ा एक्सपीरियंस किया जाए। कितना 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 मतलब जहाँ देखो वहीं वाइट, जहाँ देखो वहीं वाइट, हर जगह वाइट। मेरी हालत देखिए, मतलब कोई जगह छोड़ी है मैंने उसे कवर ना करने के लिए, सब जगह से मैं कवर हूँ, बस ये फेस ही कवर नहीं है। जॉय को देखो ऐसा घुपलू सा बना बैठा है। मेरे शूज़ की हालत देख रहे हो, उसमें अभी तक स्नो चिपकी पड़ी है और मेरे अंदर जो पैरों की हालत थी ना, ओ गॉड, फ्रीज्ड, इट वॉज फ्रीज्ड। पूरी सड़कों पे भी स्नो स्नो स्नो, और गाड़ी भी ऐसे घूं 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 आवाज़ कर रही थी क्योंकि स्नो पे चल रही है। और यहाँ के लोगों का आना जाना बिल्कुल बंद नहीं हो रहा है यार। मतलब मैं तो सोच के मेरे से लग रहा था हम ही एक गधे लोग हैं जो सारे स्नो में निकले हैं। नहीं नहीं नहीं, सभी ऐसे निकले हैं क्योंकि इन लोगों को आदत है स्नो में रहने की, हमारे लिए पहली बार है। तो हमने सोचा कहाँ जाए, तो चलिए कॉस्को ही चलते हैं। कॉस्को में जाके एक आधा सामान ले लेंगे और थोड़ा ये स्नो का एक्सपीरियंस भी कर लेंगे। यहाँ पे कितनी ठंड हो रखी है उसका एक्सपीरियंस कर लेंगे। यही सोच के ही हम लोग निकले थे बाहर दो। तो जैसे ही हम बाहर निकले तो हमें मतलब समझ में आ गया। अब ये देखिए पुलिस की गाड़ी यहाँ पे इसलिए नहीं खड़ी क्योंकि हमें किसी को सेव करनी है, ये भी अपना यहाँ पे कॉस्को सामान खरीदने ही आई है। आप देखिए, ओ माय गॉड, बर्फ़ कुछ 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 आवाज़ आ रही थी जूतों के नीचे से भी, इतनी बर्फ़। मैंने जॉय को बोला मेरे को भी थोड़ा रिकॉर्ड कर दो, मुझे भी दिखा दो मैंने क्या पहना हुआ है, कैसी लग रही हूँ। मतलब मैं तो ऐसा लग रहा था कि हवा के साथ मैं भी उड़ ही जाऊँगी। एक तो हल्की फुल्की सी, ऊपर से हवा इतनी चल रही थी, ऐसा लग रहा था हवा के साथ मैं ही कहीं ना उड़ जाऊँ। एक दो बार तो मेरी कैप भी उड़ गई। ये देखिए मेरी कैप कितनी बार तो उड़ी है, कितनी बार तो मैंने उसे घूंटे की तरह से वापस अपने सर पर रखा कि मुझे ठंड ना लग जाए। पर ठीक है, ये भी एक एक्सपीरियंस है। मज़ा तो बहुत ज़्यादा आ रहा था, बस वो जो फेस पे जो ठंड लगी थी ना, वही मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। अभी हम कॉस्को के अंदर आ गए हैं। कॉस्को के अंदर का सीन है, मतलब यहाँ पे हर चीज़, मतलब तुम्हें अंडर वन रूफ हर चीज़ मिल जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक्स, ड्रिंक्स, ग्रॉसरीज, मतलब ग्रॉसरीज में अब आपकी सब्ज़ी वगैरह सब कुछ। अभी हम रिक्लाइनर्स भी देख रहे हैं। एक रिक्लाइनर हमें पसंद आया दो, बट इतना मुझे इसका कलर वगैरह इतना पसंद नहीं आया था। ये $199 का था, हमें एक लेना है। तो हम देख रहे थे, इंडिया में भी हमारे पास एक रिक्लाइनर था, तो वैसा सा ही कुछ हमें अगर मिल जाता तो। एक हमें ये भी अच्छा लग रहा था ब्लू कलर का, इसका प्राइस भी ठीक ठाक था, बट वही ना, इसका आर्म रेस्ट नहीं था। तो वही सोच के फिर हमने सोचा कि नहीं, अब ये नहीं लेंगे। और जो भी लेंगे वैसे भी हम ऑनलाइन ऑर्डर करेंगे। कितना बड़ा पैकेज लेके घर में जाना, मतलब गाड़ी में रख के ले जाना इज़ वेरी डिफ़िकल्ट। तो इसलिए हमने सोचा कि नहीं, एक ये अच्छा लगा, मतलब ये वाला जैसा हमारा इंडिया में था सेम वैसा सही है, बस वही सेम। कलर पसंद नहीं आया। और यहाँ पे देखिए आप कपड़ों का सब कुछ, एक यहाँ पे ड्रिंक्स आप देख सकते हैं, एक से एक ड्रिंक्स आपको यहाँ पे मिलेगी। कॉस्टली से कॉस्टली, लग्जूरियस से लग्जूरियस आपको ड्रिंक यहाँ मिलेगी। और ऐसा लग रहा है मतलब फ्लोरिंग पे फ्लोरिंग ऊपर कितना सारा सामान रखा है। मतलब अगर आप पूरा दिन लेके भी आएंगे ना तो भी आपको एक कम पड़ेगा। जॉय भी अपने लिए यहाँ पे ड्रिंक देख रहा है एक दो, कि कुछ अच्छा लग जाए, तो जब भी आता है वहाँ से कुछ ना कुछ लेके जाता है। उसने लिया भी है दो। कॉस्को में अभी बढ़िया ड्रिंक्स का डील्स आया है, सब बढ़िया ड्रिंक्स है। अब देख सकते हो ये सब लग्जरी ड्रिंक्स है। मैकेलन, ग्लेनमोर। मैं जब भी यहाँ पे आती हूँ क्लोथिंग का तो कुछ ना कुछ लेके ज़रूर जाती हूँ। आज भी मैंने लिया एक स्वेट शर्ट, मैं आपको दिखाऊंगी, ब्लू कलर का है। और हर ब्रांड का आपको यहाँ पे सामान मिलेगा। और ऐसा नहीं कि यहाँ पे मिल रहा तो बेकार है, वो बहुत अच्छा और ब्रांड का सामान मिलता तो आप क्या ही ख़राब होगा वो। सो मैं यहाँ से काफ़ी चीज़ें कई बार लेके जाती हूँ, लाइक जो कि मैं स्कूल वगैरह में पहन सकूँ, ऐसी चीज़ें मैं लेके जाती हूँ। और पोल्ट्री का तो क्या ही कहना, ऐसा कुछ नहीं है जो यहाँ पे ना मिलता हो। भाभी क्या क्या लिया है, तू पहले दिखा। ये एक बेसिल और हेडेन लिया है। हाँ, केंटकी बourbon में। और ये ग्लेन मोरांग। मैंने सुना ये लग्जरी ड्रिंक है। हाँ, ओके, क्या ले रहे हो भाभी? किंग क्रैब लेग। और ये क्या है हाथ में? पैकेट ये किस लिए? ये इसको प्रिजर्व करने के लिए। नॉन वेज जब लेते हैं तो उसमें प्रिजर्व करने के लिए पैकेट लेना पड़ता है? हाँ, बेटर है। अच्छा। और देखिए यहाँ पे क्या नहीं है, मतलब सब कुछ है। ये वाली जो जगह थी ना, ये बहुत ज़्यादा फ्रीजिंग रहती है क्योंकि यहाँ पे फ्रूट्स एंड ऑल जो भी फ्रेश रखने वाली चीज़ें एकदम आती है वो सब होती है। लाइक स्ट्रॉबेरीज हो गए, कैरेट्स हो गए, ये सब चीज़ें यहाँ पे रहती है। और ये जगह मुझे बिल्कुल पसंद है। हमने कुछ ये सारा सामान लिया है, ये सब ये हमने लिया है। अभी क्या ये लॉबस्टर लॉबस्टर टेल्स,
लॉबस्टर टेस्ट जॉय बना, एक्सोटिक डिश में आता है, ट्राई करेंगे। ये तुम ही बनाओगे। तो ये है प्लस मिल्क, क्रीमर, ब्रेड, पिज़्ज़ा, ये वॉफल। अच्छा ये देखो प्रॉन्स, इसलिए अगर पता हो तो हम कोलकाता में भी हमारे मिलता है, लाइक वो हम घर पे लाके फ्राई करते हैं, फ्राई किया हुआ है, तो ट्राई करेंगे। ये स्प्रिंग रोल टाइप्स में है, एग्स। ये गिफ्ट पैक लिया है, ऐसा सा है पूरा, इस तरह से ही आता है। ये गिफ्ट पैक है। कल जॉय के ऑफिस कलीग से मिलने जाएंगे तो खाली हाथ जाना अच्छा नहीं लगता, दैट टू ड्यूरिंग क्रिसमस। ये रेवियोली लिया है, बनाऊंगी। और तो एक जॉय से पकड़ना, ये फिला का एक मैंने स्वेट शर्ट लिया है, स्मॉल साइज है, 2 इसमें लिखा पर स्मॉल कैसे लग नहीं रहा। और ये टिश्यू रोल्स लिए हैं, प्लस मैंने एक वो वहाँ पे डिश वॉशर, ऐसे हैंड वॉश वगैरह वो सब करने के लिए, हैंड वॉश नहीं मतलब सब साफ़ सूफ करने के लिए जो सिंक वगैरह है उसके लिए। तो यार एक्चुअली हम यहाँ पे कुछ लेने के उसमें नहीं आए थे, हम बस ऐसे ही घूमने आए थे कि हाँ ठीक है स्नो रखिए, बाहर निकलते हैं, घूमते हैं। अभी वो पिज़्ज़ा खाने आए हैं, है ना अभी पिज़्ज़ा ना, पिज़्ज़ा खाने आ रहे, पिज़्ज़ा दिखाते हैं। चल ये हमारे हैं फार्मेसी एरिया में। Please scan your membership card or touch need assistance. Please begin scanning. $12.99. Place your item in the tray area. $19.99. Post void successful. $9.97. कुछ आइटम्स मैंने भी स्कैन किए, उसके बाद हम अपना पिज़्ज़ा खाने चले गए थे। 1 मिनट, ये जॉय कहाँ से बीच में आ गया है यार? ये क्या कर रहा है मेरे फ़ोन के साथ? इसे पता भी नहीं है वीडियो चली, से लग रहा है फ़ोटो चल रहा है। एक कोल्ड ड्रिंक्स 1 लो, एडिट करो उसमें। एक ही लिया है। हाँ ये ठीक है, ये वाला। यहाँ पे अब मैं कोल्ड ड्रिंक फिल कर रही हूँ। यहाँ पे सब कुछ खुद ही करना पड़ता है, सब कुछ। तो हमने एक ही कोल्ड ड्रिंक लिया क्योंकि हम इसे रिफ़िल कर सकते हैं बार बार। आप सोचोगे इतनी ठंड में कोल्ड ड्रिंक, यार यहाँ पे ठंड में लोग बर्फ़ भी डालते हैं, हमने तो खाली कोल्ड ड्रिंक के लिए ठंडी बर्फ़ हमने डाली नहीं। ये पिज़्ज़ा का साइज़ है, देखा आपने? एक स्लाइस का साइज़ कितना बड़ा है, ये एक खा के ही पेट भर जाता है। जो बाबा अपने आइटम्स को देख रहे हैं कि यार मैंने ऐसा क्या सामान ले लिया। मतलब भाभी जंग के लिए तैयार, जंग के लिए तैयार। कौन सा जंग? यहाँ निकलने का जंग, बर्फ में घुसने का जंग, फुल तैयार। एक्चुअली हमारा कॉस्को में मेन मोटो था कॉस्को में आके फ्यूल भरने का, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा कंपैरेटिवली अदर जगह से सस्ता पड़ता है। तो साथ ही साथ फिर हमने सामान भी ले लिया, और यहाँ से सिर्फ वही फ्यूल भर सकते हैं जिनके पास अपना मेंबरशिप कार्ड होता है। अब देखिए उसके बाद हम घर की तरफ आ गए। अब अंधेरा हो गया है, 5:30 बजे अंधेरा हो जाता है। अभी तक ऐसा लग रहा है पता नहीं कहाँ ही हम चल रहे। सो थैंक गॉड हम घर आए। गाड़ी से पता बिल्कुल निकलने का मन नहीं कर रहा था, क्योंकि गाड़ी इतनी अंदर से गर्म हो रही थी हीटर की वजह से, और बार बार डर लग रहा था इतना सारा सामान लेके अब घर कैसे जाएंगे। स्नो शॉपिंग हो गया। क्या गया भाई? स्नो शॉपिंग